अगर किसी को ब्रीदिंग की प्रॉब्लम हो, सांस लेने में प्रॉब्लम हो या कभी सफोकेशन हो, घबराहट हो, तो आप यहाँ पर प्रेशर दें। जो थंब के नीचे वाला जो एरिया है, जो रेज्ड एरिया है, उठा हुआ जो भाग है, यहाँ पर इस तरह से आप हल्का हल्का प्रेशर दें और ये प्रेशर करीब 3 से 5 मिनट तक दें और दोनों हाथों में देना है। इस तरह से आप प्रेशर देते हैं तो आप देखेंगे कि थोड़ी देर में आपको जो सांस लेने में दिक्कत हो रही है या सफोकेशन हो रहा है उसमें आराम मिल जाएगा। तो थैंक यू सो मच। आप सदा स्वस्थ रहें, अपना ध्यान रखें।